साथियों, आज कुछ बात ऐसी थी कि आज मैं बहुत साल बाद अपनी मायके जा रही थी, क्योंकि आज मेरी भतीजी का बर्थडे है। तभी मेरी भतीजी का फोन आता है और भतीजी रहती है, दादी माँ बर्थडे में सब लोग आए हैं और आपको भी आना है, लेकिन आपको इस बार ऐसा बनाकर आना है जो कि सब लोग आपको ही देखें। फिर तो साथियों, भतीजी की इतनी बात सुनकर दादी माँ ब्यूटी पार्लर वाली के पास चली जाती है और ब्यूटी पार्लर वाली से कहती है कि आप मुझे 30 साल की जवान बना दो। तभी ब्यूटी पार्लर वाली रहती है, मैं आपको 30 साल की जवान तो बना दूंगी, लेकिन आपका खर्चा बहुत लगेगा। तभी दादी माँ कहती है, आप पैसों की चिंता ना करें। फिर तो साथियों, ब्यूटी पार्लर वाली दादी के चेहरे पर मेकअप करने लग जाती है। अब दादी का मेकअप होने ही वाला है, लेकिन इसे पूरा देखने से पहले रुक जा बालक। मुझे लगता है कि आज तेरे घर में कोई नई खुशखबरी आने वाली है और तू चाहता है कि मेरी माँ 100 साल तक की, तो तू अपनी प्यारी माँ के लिए एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और कमेंट बॉक्स में जय माता दी लिखकर जरूर जाना। लास्ट में भतीजी की बर्थडे में सबसे सुंदर दादी ही दिख रही थी।